नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धीरज कुमार और एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं इंडिया मोटर कार पे। जी हां दोस्तों, जैसा कि आज आप थंबनेल देख के समझ ही गए होंगे कि मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूं एक बार फिर से ट्रैक्टर का बहुत ही सुपर कलेक्शन। जी हां दोस्तों, मैं आया हूं आज बलौदा बाज़ार में और यहां पे मुझे ट्रैक्टर का बहुत ही सुपर कलेक्शन देखने को मिला है और मैं आज आपके लिए इस वीडियो में लेकर आ भी चुका हूँ। मैं आपको बता देता हूं, आज मैं आया हूं हर्ष मोटर में। जैसे कि आप देख सकते हैं, हर्ष मोटर यहाँ पे आप बलौदा बाज़ार में मेन हाईवे रोड में ही आपको मिल जाएगा। दोस्तों, मैं अपने चैनल में हमेशा इसी तरीके का वीडियो लाते रहता हूं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर करना ना भूलिए। आज मेरे साथ जुड़ चुके हैं मिथिलेश भैया। मिथिलेश भैया, मैं आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल के लिए और आपने काफ़ी बिजी शेड्यूल्स में मेरे चैनल के लिए आपने समय दिया, आपका काफ़ी धन्यवाद। दोस्तों, आप लोग का बहुत ज़्यादा कॉल आ रहा था, मैसेजेस आ रहा था कि हमें मेसी दो, मेसी दो। दोस्तों, यहाँ पे मेसी का भी आपको ट्रैक्टर मिल जाएगा। मेसी की जो आप यहाँ देख रहे हैं 241 DI की मेसी यहाँ आपको मिल जाएगी। और भैया, इसका मॉडल और प्राइस क्या है वो आप बताएंगे? मॉडल है ये 2018 मॉडल है जी। और इसका प्राइस हमने रखा हुआ है 3,50,000 रुपये। जो फार्मर अगर 100% फंडिंग का ऑप्शन चाह रहे हैं जी वो इस ट्रैक्टर में अवेलेबल मिलेगा। अगर जी जिसके हाँ। पास फंड अवेलेबल ना हो जी और वो अगर ट्रैक्टर लेने का इच्छुक हैं तो जी। ये एक सबसे अच्छा ऑप्शन उनके लिए अवेलेबल है। ये कब की मॉडल बताया आपने? 2018 की है। ये लगभग 2 साल हुए हैं इस गाड़ी को। और इसका प्राइस आप कितने में दे रहे हैं? 3,50,000 रुपया विथ पेपर, जिसमें उस फार्मर को RTO 1 साल का जी हाँ, फर्स्ट जी हाँ। पार्टी इंश्योरेंस जी। के साथ है। दोस्तों, अगर आपके पास फंडिंग का प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पे जीरो डाउन पेमेंट 1 रुपये भी दिए बगैर आप ये ट्रैक्टर ले जा सकते हैं। 3,50,000 की ये ट्रैक्टर है और आपको 3,50,000 इस ट्रैक्टर में फाइनेंस भी हो जाएगा। अगर आपको फंडिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो जाएगा। जीरो डाउन पेमेंट में आप ये ट्रैक्टर ले जा सकते हैं। उसके साथ ही दोस्तों, एक और मेसी की है, सेम मॉडल है। इसका मॉडल और प्राइस आप बताएंगे भैया? सेम कंडीशन है, ये भी 2018 का है जी। इसमें भी फंडिंग सेम लगभग 3,50,000 रुपये के आसपास फंडिंग हो जाएगा। मैंने शोरूम प्राइस भी इसका 3,50,000 रुपये रखा हुआ है जी। जिसमें फार्मर को मैं विथ पेपर के साथ ये रेट है जी। उसको 1 साल का वैलिड इंश्योरेंस और पेपर उसके नाम से ये अवेलेबल मिलेगा। दोस्तों, ये भी आपको 3.5 लाख में 2018 की एक और मेसी मिल जाएगा। ये भी आप जीरो डाउन पेमेंट में ले जा सकते हैं। आप कंडीशन देखिए दोस्तों, मैं भैया के पास यहाँ आया हूँ, मुझे तो वाकई में बहुत मज़ा आ गया भैया के पास से ट्रैक्टर देख के और मैं सोचता हूँ आप लोग को भी काफ़ी मज़ा आ रहा होगा। उसके साथ भी बहुत सारे और भी कलेक्शन है, वो भी मैं इस वीडियो में आपको दिखाता हूँ। 3510 जी। ये भी काफ़ी न्यू हॉलैंड का एक पॉपुलर मॉडल है। जी हाँ। इसमें भी सारे फीचर्स मिलेंगे। न्यू हॉलैंड एक ऐसी मल्टी कंपनी है जो सारे प्रकार का ट्रैक्टर अवेलेबल कराती है, एग्रीकल्चर और कमर्शियल। बिल्कुल। एग्रीकल्चर के हिसाब से इस ट्रैक्टर को कंपनी ने डिज़ाइन किया है और काफ़ी बेस्ट परफॉर्मेंस है इस ट्रैक्टर का। ये 2020 का मॉडल है। इसमें भी आपको चारों टायर नए मिलेंगे। इसका जो रनिंग है ये चला है 145 घंटा मात्र ये ट्रैक्टर चला हुआ है। इस ट्रैक्टर का खासियत ये है कि चक्के में भी कंपनी ने वेट डाला हुआ है जिसमें स्लिपिंग का समस्या नहीं आता है। प्लस लग्जरी और आज के डेट में जो डिमांडेड है किसान को, जैसे पावर स्टीयरिंग, साइड गियर, ऑयल ब्रेक, ये सारे इस ट्रैक्टर में फीचर्स के साथ अवेलेबल मिलेगा। बिल्कुल। ये ट्रैक्टर का मैंने शोरूम प्राइस रखा हुआ है 4,01,000 रुपया विथ पेपर। 2020 का मॉडल प्लस 145 घंटे के आसपास की रनिंग है इसकी और प्लस चारों टायर नया है, बैटरी नया है, हुड नया है और ऑन द रोड 4,01,000 रुपया। 4,01,000 में दोस्तों ये ट्रैक्टर मिल जाएगा। न्यू हॉलैंड ही एकमात्र ऐसी कंपनी है जो स्टीयरिंग को काफ़ी शॉर्ट करके, आप अगर इसे चलाएंगे तो आपको फील ही नहीं होता कि आप कोई ट्रैक्टर या बड़ी स्टीयरिंग वाली कोई गाड़ी चला रहे हैं। काफ़ी शॉर्ट स्टीयरिंग में और ये पावर स्टीयरिंग के साथ आता है। काफ़ी कम ही जगह में ये गाड़ी आसानी से मुड़ जाती है। और उसके साथ ही मैं और भी गाड़ियाँ आपको दिखाता हूँ। जैसे महिंद्रा का एक लेटेस्ट 2018 में लॉन्च किए थे इन्होंने एक ईवो सीरीज़ में। ईवो सीरीज़ में भी हमारे पास ट्रैक्टर अवेलेबल है जी। अभी जैसे हमने देखे 415 में भूमिपुत्र और प्लस उसी प्रकार 415 में ईवो सीरीज़ में भी ये ट्रैक्टर अवेलेबल है। इसमें भी सारे फीचर्स मिलेंगे आज के डेट में, जैसे पावर स्टीयरिंग, साइड गियर जी। और प्लस ये गाड़ी 2019 की है जी। हाँ। ये ऑन द रोड शोरूम प्राइस इसका मैंने रखा हुआ है 4,35,000 रुपये। 4,35,000 में यहाँ पे आपको महिंद्रा की यूवो 415 मिल जाएगी। ये दोस्तों साइड गियर के साथ आता है जिसमें गियर लगाना बहुत ही आसान हो जाता है आप लोगों के लिए। और ये कितनी चली हुई है भैया? ये चला है 439
439 घंटे ही ये चले हुए हैं। काफ़ी कम चले हुए भैया के पास गाड़ी मिल रही है। जैसे कि भैया ने ही बताया है कि हम ज़्यादा पुरानी गाड़ियाँ नहीं लेते हैं और काफ़ी सही कंडीशन में यहाँ आपको गाड़ी देखने को मिल जाएगा। उसके साथ मैं और भी ट्रैक्टर वो आपको दिखाता हूँ। जैसे ये सोनालिका का DI 35 जी, ये इसकी HP कैटेगरी देखिएगा तो ये 39 HP के ट्रैक्टर हैं। जी हाँ, और इसमें ये जो ट्रैक्टर है अभी के डेट में आप इसमें देखिएगा तो गुडियर का ब्रांडेड टायर लगे हुए हैं। बिल्कुल, बिल्कुल। जो गुडियर एक काफ़ी टायर में अच्छा टायर माना जाता है। जी हाँ, दूसरा इसमें स्लिपिंग समस्या कम आता है इस टायर में। जी, और कंपनी के अनकंडीशनल इसमें वारंटी होता है। जी। तो 3 साल का टायर का भी वारंटी मिलेगा। जी हाँ, प्लस इसके अलावा इस ट्रैक्टर में देखिएगा तो जो भी जैसे 9 टाइम्स का कल्टीवेटर होता है, जी, कैचबिल होता है, रोटावेटर होता है, वो बहुत बेस्ट अच्छा परफॉर्मेंस है। ना बड़ा कहलाएगा ना छोटा, मीडियम जी। रेंज की गाड़ी है। जी हाँ, तो इसमें अगर फाइनेंस का ऑप्शन अगर फार्मर चाहता है जी, तो लगभग 350 के आसपास फाइनेंस हो जाएगा। इस जी। गाड़ी का मैंने रेट रखा हुआ है 4,01,000 रुपये। 4,01,000 में यहाँ पे आपको सोनालिका का 35 DI और एक भी देखने को मिल जाएगा। दोस्तों मैं बताऊं भैया के पास वाकई में कलेक्शन बहुत ही सुपर कलेक्शन के साथ यहाँ पे रखे हुए हैं भैया। काफ़ी एक से बढ़कर एक गाड़ी यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों मैं बताऊं भैया के पास टायर में गारंटी दे रहे हैं, बैटरी में गारंटी मिल रहा है, ट्रैक्टर में गारंटी मिल रहा है, फ्री में आपको वुड लगा के दे रहे हैं, बैटरी नया दे रहे हैं, सब कुछ आपको दे रहे हैं। इसके अलावा आप और क्या चाहिए आपको ट्रैक्टर पे? एक ट्रैक्टर और है, ये है जी। 2017 मॉडल। जी, ये गाड़ी का हमने शोरूम प्राइस रखा हुआ है 3.5 लाख रुपया, जिसमें फार्मर को उसके नाम से हमने RTO करा कर देना है और प्लस जी। 1 साल का वैलिड इंश्योरेंस रहेगा फर्स्ट पार्टी। जी हाँ, इस गाड़ी में अगर फार्मर लोन लेना चाह रहा है तो इसमें 3 लाख रुपए के आसपास लोन भी अवेलेबल हो जाएगा। 3 लाख का लोन हो जाएगा और ये 3.5 लाख में आप इसे दे रहे हैं। यस। आप 50,000 ही दे के ये ट्रैक्टर ले जा सकते हैं दोस्तों, और आपको 3 लाख का इसके में फाइनेंस भी हो जाएगा। काफ़ी सही कंडीशन में यहाँ आपको ट्रैक्टर देखने को मिल रही है। उसके साथ ही मैं बताऊं दोस्तों, अगर ट्रैक्टर इक्विपमेंट के साथ आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको कल्टीवेटर भी मिल जाएगा, नांगर भी मिल जाएगा, और ये दतारी हाँ, दतारी। ये आपको दतारी भी यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। हर एक चीज़ भैया के पास मिल जाएगा। अगर आप ट्रैक्टर से संबंधित जो भी इक्विपमेंट चाहिए आपको, वो हर एक चीज़ यहाँ आपको देखने को मिल जाएगी। दतारी कई लोग ट्रैक्टर से ब्यासी करना चाहते हैं तो जी। वो एक अच्छा डिज़ाइन किया हुआ दतारी है जिसमें आप ब्यासी भी ट्रैक्टर के माध्यम से कर सकते हैं। जी, और ये 10 फीट का है, इसका प्राइस है 11,000। 11,000 में आपको यहाँ दतारी मिल जाएगा। दोस्तों मैं एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ आपको। आप यहाँ पे देखिए, ये जो प्रेस हुआ है ये आपको मशीन से प्रेस हुआ, बेंड किया हुआ देखने को मिलेगा। लोग इसे बनाने के लिए गर्म करते हैं लोहा को और इसे बेंड करते हैं, उससे लोहे की मजबूती कमज़ोर हो जाती है। लेकिन यहाँ आपको मशीन से बेंड किया हुआ लोहे के साथ ही आपको मिलेगा, जिसमें आपको क्वालिटी काफ़ी सही देखने को मिलेगी यहाँ पे। जी, छत्तीसगढ़ में सबसे पॉपुलर ब्रांड है जी हाँ। ट्रॉली में। जी हाँ, वो भी आपको यहाँ पे अवेलेबल मिलेगा। जी, तो फार्मर को ऐसा नहीं कि ट्रैक्टर से चलने वाले जो भी इम्प्लीमेंट्स उसको अदर बिल्कुल। जगह जाके सर्च करना पड़े, सारा जी। ऑप्शन उनको यहीं मिल जाएगा, यहीं से फुलफिल हो जाएगा। ये नया है भैया दोनों ट्रॉली। हाँ, दोनों ट्रॉली न्यू है। और ये नया ट्रॉली का प्राइस क्या है भैया? इसका रेट है 2,15,000 2,15,000 रुपये। ये 250। पेपर के साथ हाँ, है? विथ पेपर। विथ पेपर आपको 2,15,000 में ये ट्रॉली छोड़ देंगे भैया आपके लिए। आप देख सकते हैं, चाहे आपको जो कलर चाहिए आपको वो सारा कलर अवेलेबल कराएंगे भैया। यहाँ आप जो देख रहे हैं ये रेड कलर की है। आप इसका चादर देख सकते हैं किस क्वालिटी में यहाँ आपको देखने को मिल रहा है। दोस्तों ट्रॉली में लोग रेट को बचाने के चक्कर पे आप इसका अंदर का भी चादर देख सकते हैं किस क्वालिटी में आपको यहाँ देखने को मिलेगा। दोस्तों सबसे मेन चीज़ होता है, ये आप जो ये चादर देख रहे हैं लोग इसे पतला करते हैं प्राइस को कम करने के लिए, लेकिन यहाँ पे काफ़ी हेवी सेगमेंट में आपको देखने को मिल रहा है। दूसरा आपको बताऊं दोस्तों, यहाँ पे जो आप पट्टे देख रहे हैं इसके, आप पट्टे देखिए, ये काफ़ी हेवी पट्टा आपको यहाँ देखने को मिल रहा है। ये सब चीज़ में लोग यहाँ पे पैसा बचा के आपको कम कीमत में लोग अवेलेबल करा देते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं ये सारा चीज़ इसलिए भी दिखा रहा हूँ डिटेल में ताकि आप समझ सकें कि यहाँ पे आपको किस क्वालिटी में देखने को मिल रहा है। थ्रेसर भी हमारे पास पुराना थ्रेसर अवेलेबल है। जी, ये आपको देखिएगा तो काफ़ी कम बजट में थ्रेसर फार्मर को मिल सकता है। ये जैसे मैंने इसका रेट रखा हुआ है 35,000। खाली 35,000। आज स्क्रैप में भी इस थ्रेसर को बेचिएगा तो लगभग 25,000 रुपीज़ तो इमीडिएट मिलेगा। मैं वही चीज़ सोच रहा हूँ दोस्तों, आप अगर थ्रेसर देख रहे हैं और ये आपको 4 पंखे वाला थ्रेसर यहाँ देखने को मिल रहा है,
और रनिंग कंडीशन में अवेलेबल है। ये रनिंग कंडीशन में आपको 35,000 में देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अगर मैं आपको ये बोलूँ, आप अगर इसे ले जा के यूज़ कीजिए और आपका अगर काम ख़त्म हो गया, आप इसे लोहे कबाड़ी में भी तौल के बेचेंगे तो आराम से आपको ये 25,000 रुपये तो आराम से कबाड़ी वाला ही आपको दे देगा। लेकिन यहाँ भैया आपको चालू कंडीशन में, रनिंग कंडीशन में आपको यहाँ 35,000 में थ्रेसर अवेलेबल करवा दे रहे हैं। ये आप देख सकते हैं, ये वर्धमान का एक थ्रेसर दिख रहा है। ये दोनों 35 है भैया, दोनों 35,000 में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, मात्र 35,000 पे। फार्मर को यहाँ पे ट्रैक्टर से चलने वाले जितने भी इम्प्लीमेंट्स होते हैं, जैसे प्लाऊ हुआ, रोटावेटर हुआ, कल्टीवेटर हुआ, कैचबिल हुआ, वो सारे इसी कैंपस में ही उसको मिल जाएगा। बिल्कुल सर। और उसको अलग से इम्प्लीमेंट्स के लिए नहीं भटकना पड़ेगा। दूसरा ट्रॉली, ट्रैक्टर से जो चलने वाला ट्रॉली होता है एग्रीकल्चर, वो भी मेरे पास सेकंड हैंड में अवेलेबल है। उसको भी अपन लास्ट में विजिट करेंगे जी। आपको दोस्तों मैं यहाँ पे भैया के पास चाहे आप रोटावेटर देखिए, नांगर देखिए, ट्रॉली देखिए, कैचबिल देखिए, हर ट्रैक्टर से चलने वाली इक्विपमेंट आपको यहाँ पे मिलेगा। नए भी मिलेगा आपको इक्विपमेंट और साथ ही आपको यहाँ पे पुराना भी मिलेगा। भैया के पास पुराना ट्रॉली भी, आप लोगों का बहुत ज़्यादा डिमांड आ रहा था कि हमें पुराना ट्रॉली दिखाओ, भैया के पास पुराना ट्रॉली भी मिलेगा। मैं वो भी इस वीडियो में दिखाऊंगा, मेरे साथ बने रहिए। और दोस्तों एक चीज़ मैं कह देना चाहता हूँ, आप जब भी कॉल करें तो प्लीज़ आप दिन के समय 11 बजे से 7 बजे तक कॉल कीजिएगा, क्योंकि आप रात में कॉल करते हैं, हम उठा नहीं पाते, फिर आप कहते हैं कि आप नंबर जो शेयर किए हैं आप वो भैया सही नहीं है, वो फ़ोन नहीं उठाते हैं। ये आपसे रिक्वेस्ट है कि आप 11 से 7 बजे तक कॉल कीजिएगा। दोस्तों मैं अपने चैनल में इसी तरीके का वीडियो लाते रहता हूं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों ऐसी इंटरेस्टिंग और रोचक वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।